तो दोस्तों अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्ते। आज एक नई वीडियो के साथ में हम फिर आए हैं क्लासिक। तो आपको दिखा रहे हैं क्लासिक बुकिंग करनी है आज। तो इंजन की हालत बहुत बुरी है और ये चीज़ आपको दिखा रहे हैं। ये गाड़ी कल की खुली हुई है और हमारे पास कल थोड़ी तबीयत जैसी डॉट, तो आपको दिखा रहे हैं। वीडियो बना लेता है तो हो जाए।